दोस्तों, नप्पी पत्नी गांव के सोनार के घर चोरी करने आए होते हैं। तभी गजोधर को सोते हुए देखकर नप्पी पत्नी को जाने के लिए कहता है तो पत्नी जल्दी से घर पर जाकर अंदर घुसते ही दरवाजे से लड़कर दोबारा घुस जाता है। फिर सारा मॉल निकालकर वापस रूम से निकलता है और चेक करता है। तभी सोनार गजोधर की चादर सिर से हटाकर देखता है कि गजोधर तो जग रहा है। तभी गजोधर एक गुस्सा पत्नी को दे देता है तो पत्नी जोर जोर से रोने लगता है। फिर उसको पकड़कर सामने ले आता है और फिर उसे दोनों हाथों से कुंफू कराटे वाले गुस्से देने लगता है। तभी नप्पी वहां आकर उसे पकड़कर भागने लगता है और दोनों चोर आगे जाकर गिर जाते हैं तो सोनार गजोधर की बनियानी फट जाती है। तभी सोनार गजोधर गुस्सा होकर हथौड़े से दोनों को पीटने लगता है। फिर एंगल बदलकर उसके पिछवाड़े को बजाने लगता है। और क्या दोनों चोरों को कोई बचा पाएगा? जानने के लिए चैनल को मम्मी पापा की कसम लाइक सब्सक्राइब कर लें।